पाउं जंजीर में और पंक कटे थे अपने पाउं जंजीर में और पंक कटे थे अपने होसले फिर भी बहुत उंचे रहे थे अपने पाउं जंजीर में और पंक कटे थे अपने होसले फिर भी बहुत उंचे रहे थे अपने एक शेर देखें कि जिसका अपने ही सीने से डर नहीं जाता कि जिसका अपने ही सीने से डर नहीं जाता किसी के साथ वो हद से गुजर नहीं जाता कि जिसका अपने ही सीने से डर नहीं जाता किसी के साथ वो हद से गुजर नहीं जाता एक मुक्तक देखें कि वादे वफाओं की उसने दुकान खोल रखी है, प्यार की पुडिया उसने दिमागों में घोल रखी है, और सुनो मैं सिर्ब तुम ही से महबत करती हूँ और सुनो मैं सिर्ब तुम ही से महबत करती हूँ, ये बात उसने ना जाने कितनों का बोल रखी है और सुनो मैं सिर्ब तुम ही से महबत करती हूँ, ये बात उसने ना जाने कितनों का बोल रखी है इसी कड़ी में एक और मुक्तक सुने की एक तरह से कड़वी कमाई जैसा है जादा अच्छा होना बुराई जैसा है आखिर वो तेरा दूसरा चक्कर निकला तू तो कहती थी वो भाई जैसा है अखिर वो तेरा दूसरा चक्कर निकला तू तो कहती थी वो भाई जैसा है अब ये दुनिया वाले मुझको मनाने आते हैं उसकी यादे मेरे दिल से मिटाने आते हैं अब ये दुनिया वाले मुझको मनाने आते हैं उसकी यादे मेरे दिल से मिटाने आते हैं दोस्त भी आते हैं तो बस अपने मतलब के लिए बस दिखाते हैं कि मुझको पिलाने आते हैं दोस्त भी आते हैं दोस्त भी आते हैं तो अपने मतलब के लिए बस दिखाते हैं कि मुझको पिलाने आते हैं मेरे जखमों से दवाएं बनाकर लोग बाग अपने तूटे बिखरे दिल पे लगाने आते हैं सोचते रहते थे बच्पन में जल्दी हों बड़े हो गए पर याद वो दिन पुराने आते हैं कितना कुछ अपना लुटा देते हैं इस शहर में कहते हैं कि रोजी कमाने आते हैं कहते हैं लेकिन कि रोजी कमाने आते हैं यह सफर दुनिया का उनके लिए मुश्किन नहीं यह सफर दुनिया का उनके लिए मुश्किन नहीं रास्ते में पेड जिनको लगाने आते हैं अगर आप और सुन सकते हो तो मैं एक शेर और आपको पेश करते हैं आपने अभी कहा कि कडवी कमाई जायदा है तो मैं थोड़ा शिंगारस का कुछ शेर कहना जाओंगा और मेरी इक्षा कर देखना आपके खरबार सकते हैं शुक्रिया मैं शिंगारस पेएक दोशेर कहना जाओंगा खुश्बू मिलन की पूरे तन पे विखर गई है उसकी सहेलियां बोली तु निखर गई है इसी रस में एक गजल कहना चाहूंगा सोचता हूँ कि गजल लिखूं उसके होटो पर सोचता हूँ कि गजल लिखूं उसके होटो पर मेरी सारी तिश नगी रख दूं उसके होटो पर सोचता हूँ कि गजल लिखूं उसके होटो पर मेरी सारी तिश नगी रख दूं उसके होटो पर गर्मियों का वो पसीना और सर्दियों में लिब बाम गर्मियों का वो पसीना और सर्दियों में लिब बाम खूब जचता है जो भी देखूं उसके होटों पर खूब जचता है जो भी देखूं उसके होटों पर शाम होते ही नशा कर लूँ उसके होटों का शाम होते ही नशा कर लूँ उसके होटों का और यूही शब गुजरने दूँ उसके होटो कर एक गजल के चंद अशार हो रहे हैं फिर मफ से विज़ा लेता हूं कि वो पहले से जादा हसी बनके आया वो पहले से जादा हसी बनके आया सितम के तरीके नए चुन के लाया वो पहले से जादा हसी बनके आया की तरह खिल के आया वो पहले से जादा हसी बन के आया सितम के तरीके नए चुन के लाया चला था लगातार जब कांटों पे तब हुनर कली की तरह खिल के आया और मुसीबत को मोका बनाते हैं हम लोग मुसीबत को मोका बनाते हैं हम लोग ये नुसका गमों से गले मिल कर आया बहुत बहुत शुक्रिया